अरे वाह, ये पत्थर तो यहाँ दबा है। इस पत्थर को तो 100 साल से ढूंढा जा रहा था, लेकिन आज ये मिल गया। आज इस पत्थर को निकाल के मैं अमीर बन जाऊंगा। ये पत्थर तो डायमंड से महंगा भी जाता है। मैं जल्दी जल्दी निकालता हूँ इसको बर्फ में से। मैंने बर्फ फोड़ दी, अब इसको जल्दी से निकालता हूँ बाहर। आज मेरे सब ख्वाब पूरे हो जाएंगे इस पत्थर से। ये पत्थर बहुत ही कीमती है, चमकता हुआ। अब मैं इस पत्थर को बेच दूंगा।